हेलो गाइस, ये मनी प्लांट का प्लांट है। अगर आप मनी प्लांट को पानी में ग्रो करते हैं तो वीक में एक दिन पानी चेंज कीजिए और बोतल को अच्छे से साफ कीजिए। अगर आप मनी प्लांट को सॉइल में ग्रो करते हैं तो एक दिन छोड़कर पानी दीजिए। और फर्टिलाइजर के लिए चावल का पानी, जब आप चावल को धोते हैं तो उसके पानी को फेंकिए नहीं, वीक बार में एक बार वो पानी को अपने मनी प्लांट में डालिए। इसी प्रकार चाय की पत्ती, जब आप चाय बनाते हैं तो उसकी बची हुई पत्ती को आप फेंकिए नहीं, उसको धोकर उसको भी वीक में एक बार अपने मनी प्लांट में आप डाल सकते हैं। इस प्रकार आपको फ्री का फर्टिलाइजर मिल जाएगा और आपका मनी प्लांट भी मेरे मनी प्लांट की तरह अच्छे से ग्रो करेगा। इसी प्रकार छोटे छोटे टिप्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। थैंक यू।